हेलो एवरीवन, आज हम लोग जानेंगे कि बोट किस देश की कंपनी है। तो बोट एक इंडियन कंपनी है और इसके करंट हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली इंडिया में है। और यह एक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है जो कि प्राइमरीली ऑडियो डिवाइसेस लाइक हेडफोन्स एंड स्पीकर्स बनाती है। और इस कंपनी के बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें।